DTV ओडिया चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं बेल आइकन रे क्लिक करंतु। नमस्कार, मु डॉक्टर वासुदेव प्रधान DTV ओडिया रो हेल्थ सेगमेंट को स्वागत करुछि। आज आमे जानिबा एक निर्दिष्ट रोग विषय रे, सेटा हला थंडा काश रोग बा कॉमन कोल्ड। आमे समस्त प्राय रोग सहित परिचित, पिलाटारू बुढ़ा समस्ते ए रोग सहित परिचित। एमिति किए नहीं जे कि थंडा काश रोगर शिकार हेनी, तेबे ऋतु अनुसार बयस अनुसार मध्य ए रोग अधिक परिमाण देखा जाए। ए जेमिति बाल्यकाल रे आपनकर कफ रोग अधिक देखा जाए, ऋतु हिसाब से आपनकर वर्षा ऋतु एवं शीत ऋतु रे ए रोग अधिका देखा जाए। तेबे रोगर कारण कौन? शीत एवं वर्षा रे जलर प्रभाव बा शीतलता प्रभाव रे कौन हुए, शरीर परिवर्तन आसे एवं कफज विकार देखा जाए, थंडा काश रोग लगी रहे। से भली बाल्यकाल रे कफज बेमार देखा जाबार कारण होची पिलाटार उष्मा बा तापमात्रा कम थाए। पिला मानक पे दुईटी कारण हला, गोटे होची रोग प्रतिरोध शक्तिर कम एवं परिवेश सहित जो जड़ित रही स्वास्थ्य समस्या विशेषकर पिला पर आसर पड़े। कारण कफज समय होची बाल्यकाल, ऋतुर परिवर्तन हेले कौन हुए तार कफज व्याधि बा थंडा काश रोग अधिक परिमाण देखा जाए। से भली आपणकर वृद्धावस्था रोग प्रतिरोध शक्ति कम देखा जा फल कौन हुए, वृद्धा मानक उभय पुरुष एवं नारी ए रोग अधिक शिकार होती बा अधिक पीड़ित होती। तेबे ए रोगर लक्षण कौन सब रही आम निहाती जानिया दरकार। देह थंडा लगिबो, मुंड बिंधिबो, बेले बेले नाकरू पानी गड़िबो, बेले बेले कौन हुए बहला सिंघाणी हुए, फल कौन हुए नाक चौक हो जाए। आउ किछि पिलांगर कौन हुए खाद्य गिलिया पे कष्ट हुए। किछि लोक कहती शरीर तापमात्रा बा ज्वर रहे। ये सब आपणकर कफज विकार बा थंडार लक्षण। छोटिया रोगटीए ताको जे आमे अवहेला करिबा परवर्ती समय रे ब्रोंकाइटिस बा आस्थमा रे परिणत होबार बहुत संभावना रही। तेणु आमे खूब समय को गुरुत्व न देकी आपणकर अवहेला न करिकी आमे कौन करिया चिकित्सा करिबा। तेबे ए रोग को साधारण न भाबी आमे तुरंत चिकित्सा करिबा, फल कौन हम अल्प समय भितर एवं कम बजेट बा कम खर्च मध्ये आमे निरोग हो पारिबा, रोगी को आमे आरोग्य करि पारिबा। चिकित्सा कौन सब रही निहाती जाना दरकार। केते गुटे निर्दिष्ट शास्त्रीय औषध रही, से विषय आमे भी परिचित हवा उचित। गोटे है आपणकर लक्ष्मी विलास रस, सिद्ध मकरध्वज, च्यवनप्राश, कनकाशव, बासावलेह एमती अनेक उपादेय औषध रही। तेबे ए सब औषध डाक्तर परामर्श अनुसार आपण मैंने प्रयोग करें बा खाईपारे। केते गुटे निर्दिष्ट रोग सहित आम परिचित हेले निहाती आम घरोई उपचार विषय अल्प बहुत जानिया दरकार। आपण बाड़ी बगीचा रही बासंग पत्र, तुलसी पत्र, अदा ए सब को आपण प्रयोग करें। खाली पेटर हो बा खाइबा परे कौन करेंगे, एक चामच तुलसी रस से मिसई दिंतु किछि गोलमरिच गुंड एवं अदा रस सकाळ संध्या नियंतु। जब रुचि बढ़िया को चाहते महू मिसई पारती, महू न मिसईकी आपणकर महू आड न करिक आमे प्रयोग करिपरिबा। एमती किछि दिन कले अति कम गोटे सप्ताह प्रयोग कले कौन हम देखिए आपणकर आपण छाई थंडा काश भल हो। तेबे ताकू चा करी हम पी पारे। केमती आपण पाख रही गोलमरिच रही, अदा रही, तेजपत्र रही, ये सबको आपणकर सिझेकी पी पारे। देखिए धीरे धीरे थंडा काश भल हम एवं निश्वास प्रश्वास नापी आपणकर सहज हम। आम जानिले निहाती घर उपचार ताकू आम प्रयोग नहीं पारिबा। प्रत्येक रोगर उपचार पई योग प्राणायामर चिकित्सा रही। तेबे ये कहवा जे थंडा काश कौन आम करिपरिबा। आपण सकाळ संध्या खाली पेटरे शंख फुंकंतु, अनुलोम विलोम करंतु। देखिए धीरे धीरे आपणकर थंडा रोग सहजरे भल हो। थंडा काश केउं सब द्रव्य कार्य करुछि बा उपकार करुछि आम जानिले, तेबे तुलसी विषय आम अधिका जानिबा। तुलसी सहित आम परिचित, बाड़ी बगीचा में लगेबा। तुलसी गछ केवल जे थंडा काश दूर करे ता नुहे, ता सहित ये गोटे आंटी ऑक्सीडेंट। नियमित जो तुलसी खाइबे कौन हम रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़िबार लागिबो। तेणु नियमित तुलसी अभ्यास करके खाआंतु एवं निरोग रुहंतु। आज आम थंडा काशर आयुर्वेद उपचार विषय जानिले। आगामी अध्याय आउ गोटे निर्दिष्ट रोग विषय जानिबा एवं तार उपचार मध्य आमे जानि परिबा। आज पे रहुछि नमस्कार।